हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? बताइएगा। मैं तो आशा करती हूँ कि आप लोग भी बढ़िया होंगे। और मेरी ये चैनल पे वीडियो कैसा लगता है, आप लोगों को नॉलेज वाला वीडियो जो डालते हैं वो आप लोग को पसंद है या नहीं, कमेंट करके थोड़ा बता दीजिएगा, मेरे को भी अच्छा लगे। और मैं तो बढ़िया हूँ, आप सब अपना बताइएगा। ऐसे बोलकर कहीं भी जाऊंगी, ऐसे वीडियो बनाऊंगी तो देखेंगे नहीं आप लोग, बस नॉलेज वाला ही वीडियो पसंद आता है आप लोगों को, है ना? इसलिए बनाना पड़ता है। बहुत ज़्यादा दिन हो गया था इस चैनल पर वीडियो डाले हुए मेरे को। मैं सोची आज थोड़ा छोटा से ब्लॉग बना दूँ आप लोगों के लिए। और सब बढ़िया है। मेरा नथनी कैसा लग रहा है आप लोग बताइएगा। आप लोग का ऐसे अगर वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट करके बताइएगा कैसे वीडियो बनाऊँ, आप लोग को पसंद है। पसीना आ रहा है, गर्मी बहुत है। ऐसे नोज खींच रही हूँ तो भी देखिए, आह के बहुत दुख रहा है।